नमस्ते साथियों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे एक और नई वीडियो में। आज हमारी शॉप पर ये मिक्सी के 2 नए जार आए हुए हैं, चटनी जार है। मैं अभी आप लोगों को इनकी अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। एक ये रहा और एक ये। ये देखिए, अब इसका ये कैप दिया हुआ है। एक हमारे पास ये आया हुआ है। एक हमारे पास ये आया। ऐसी वीडियोज़ के लिए आप हमें लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।